बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आजकल जैसे ही मौसम चेंज होता है तो हर बच्चे और बड़े की तबीयत जो है ख़राब हो जाती है, जिसमें जी सीना जकड़ जाता है, बलगम वाली खांसी आना स्टार्ट हो जाती है, ज़ुकाम हो जाता है। तो ऐसी चीज़ें जो हैं, इन तमाम चीज़ों का हल जो है इंशाल्लाह आपको इस रेसिपी में मिलेगा, तो इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। तो यहाँ पर जी हमने कुछ चीज़ें ली हैं जो कि हमारे घर में आम तौर पर यूज़ होती हैं अक्सर ही। तो यहाँ पर जी सबसे पहले मैंने ली है 3 अदद इलायची ली है, छोटी इलायची जिसे कहते हैं वो ली है हमने। तो आपने जो है इसको जो है खोल के नहीं शामिल करना, इस तरह से ही शामिल कर देना है। और 4 अदद ली है लौंग, एक जो है छोटा सा टुकड़ा लिया अदरक का, और 2 से 3 की छोटे छोटे से दालचीनी के टुकड़े हैं। और यहाँ पर हमने मलट्ठी ली है, ये लकड़ी की तरह होती है, आम दुकान से मिल जाती है। इसका हाफ टुकड़ा हम शामिल करेंगे। तो यहाँ पर जी मैंने पानी ले लिया है, तकरीबन 3 गिलास पानी ली है, क्योंकि मैं जो है ये बनाकर रख लेती हूँ। जैसे ही मौसम चेंज होता है तो मेरा जो है खुश्क खांसी वगैरह का मसला बहुत ज़्यादा हो जाता है, इन्फेक्शन हो जाता है मुझे। तो इसलिए ये जो है मैं डेली बेसिस पे पीती हूँ। तो ये देखिए, ये सारी चीज़ें जो है मैंने इस पानी में डाल दी हैं। अब इसको हम पकाएंगे, इतना पकाएंगे कि जो पानी है वो आधा रह जाए। तकरीबन 3 गिलास मैंने पानी का शामिल किया था। तो ये देखिए पानी पक पक कर आधा रह चुका है और इसका कलर भी चेंज हो गया है। तो अब हम इसको छान लेंगे। तो ये जो कावे की रेसिपी है माशाल्लाह से बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है, क्योंकि अक्सर लोग ऐसे होते हैं कि जैसे ही मौसम चेंज होता है उनको खुश्क खांसी का मसला बन जाते हैं। मेरे साथ भी ये मसला हो जाता है। तो ये जो कावा है मैं अक्सर ही बनाकर पीती हूँ। ये मैंने ज़्यादा क्वांटिटी में बनाया है क्योंकि थोड़ा सा गले में मुझे लग रहा था, तो मैंने अपने लिए बनाया था। मैंने कहा आपके साथ भी मैं ये रेसिपी शेयर करती हूँ। तो जितना मुझे चाहिए मैंने पी लिया है, और हाफ़ टी स्पून मैंने इसके अंदर चीनी शामिल की है। अगर चीनी नहीं शामिल करनी तो आप इसके अंदर शहद भी शामिल कर सकते हैं, जो चीज़ आपको इजीली अवेलेबल हो जाएगी। तो आप ये जो है बनाकर कावा बच्चों को भी दे सकते हैं। जिन लोगों की या जिन बच्चों की बलगम जो है, जैसे सीना जकड़ जाता है बलगम की वजह से, जिसमें बच्चों की खड़खड़ की आवाज़ आती है खांसी करते हुए या सांस लेते हुए, तो आप जो है इस कावे को ज़रूर बनाइएगा। इसके साथ इंशाल्लाह आपको जो है बहुत फ़ायदा मिलेगा। तो उम्मीद करूँगी आपको ये ज़बरदस्ती कावे की रेसिपी जो है पसंद आई होगी। तो चलती हूँ, मिलेंगे आने वाली आसान और मज़ेदार रेसिपी के साथ। और दुआओं में हमेशा याद रखिएगा अपना और अपने प्यारों का ख्याल रखिएगा। मिलेंगे अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।